Hello, my dear student. We have come again to discuss another sonnet of William Shakespeare, sonnet number 116. In previous video, we have discussed the life sketch of William Shakespeare, his sonnets. What is sonnet? Which kind of sonnet William Shakespeare has composed, and the rhyme scheme which he and the pattern which he used in his sonnet. Today we have also discussed another sonnet, sonnet number 116, which is also discussed and addressed to his beloved friend Mr. W.H. In this sonnet, the Shakespeare make the comparison, make concepts of thought of love. What is love and what is the basic and essential qualities of love has been discussed in this poem, in this sonnet. He make aware to all kind of lovers who has in love in this whole world. In this poem, he discusses the basic things, basic symptoms, basic needs, basic desires, a basic concepts of love. This sonnet. This sonnet also divided into four part, three quatrain and a couplet. In 12 lines, he discuss the love and his maturity and his concepts. Before more discussion about the poem, about the sonnet, we start it and further we'll discuss the basic and essential characteristics. In first line, the poet, the William Shakespeare says that let me not to the marriage of true minds. Admit impediments, love is not love. In the first line, the poet says that let me not, we should study the poem, cut the line and takes the second line to understand the concept of the poem. Let me not admit impediments. The poet says that we should not create obstacle hindrances between the way of between the union of true lovers. Poet says that हमें एक सच्चे प्रेमियों के रास्ते में कभी भी अवरोध उत्पन्न नहीं करना चाहिए. मैरिज सिंबलाइजेज दैट यूनियन ऑफ ट्रू लवर्स. ट्रू लवर्स मतलब जो सच्चे प्रेमी हैं उनके यूनियंस को ही है सिंबलाइज्ड थ्रू द वर्ड ऑफ मैरिज. ही सेज दैट वी शुड नॉट क्रिएट एनी काइंड ऑफ ऑब्स्टेकल इन द वे ऑफ ट्रू लवर्स. इफ ही लव इज नॉट लव, the poet says that love is not true love which alters when alternation find. Alter means change, and alternation means better option. The poet says that love is not true love which alters finding the better option. Love is not true love which changes finding the better option in the life and changing sudden. These kind of love is known as a kind of occasionalist lovers. On the third line of bend, he says that or bends with the remover to remove, and love which bends, wo prem jo surrender kar jata hai kiske samne, with the remover to remove, aise एक चेंज करने वाले, एक कह सकते हैं कि एक रिमूवर के सामने आने के बाद जो झुक जाता है वो भी सच्चा प्रेम नहीं होता. इन फोर लाइंस
ही हैज गिवन अ मैसेज कि एक सच्चे प्रेमी के रास्ते में हमें अवरोध उत्पन्न नहीं करना चाहिए, और एक प्रेम जो है सच्चा प्रेम नहीं है जो किसी बेहतर विकल्प पाने के बाद बदल जाए अथवा किसी दबाव में आ जाने के बाद वो झुक जाए, ऐसे प्रेम को सच्चा प्रेम नहीं कह सकते। इन द सेकंड पैसेज, फर्स्ट फोर लाइन्स इज फर्स्ट पैसेज, सेकंड फोर लाइन इज द सेकंड स्टेंजा, यू कैन से सेकंड स्टेंजा आल्सो आर फोर लाइन्स। इन द फर्स्ट लाइन ऑफ द सेकंड स्टेंजा इज सेड, ओ नो इट इज एवर फिक्स्ड मार्क, लव इज अकॉर्डिंग टू द विलियम शेक्सपियर इज एंड एवर फिक्स परमानेंटली फिक्स्ड मार्क्स, एक सिंबल, प्रेम एक अस्थाई सिंबल है, एक अस्थाई बिंदु है, एक अस्थाई मार्क है, दैट लुक्स ऑन द टेम्पेस्ट, इट्स कंपेयर्स टू दैट ए काइंड ऑफ मार्क्स इज यूज्ड इन द सी, समुद्र में एक बड़े बड़े मार्क्स बनाए जाते हैं जिनको देख करके जहाज अपने गंतव्य स्थान को जाती हैं। अगर ये मार्क ना बनाए जाएं समुद्र में तो ये सारी जहाज अपने रास्ते से भटक जाया करती हैं। तो ये जो मार्क है समुद्र का एवर फिक्स्ड, इसी की तुलना कभी यहाँ पर विलियम शेक्सपियर यहाँ पर प्रेम से करता है, कह रहा है कि अगर ये मार्क जिस तरह जहाज को रास्ता दिखाती हैं समुद्र में, उसी तरह प्रेम भी मनुष्य को, भटकी हुई मनुष्य को एक रास्ता दिखाने का कार्य करती हैं। He says that, oh no, it is an ever fixed mark that look on tempests. It stand still at the time of tempests also. जीवन के तमाम उथल पुथल के बीच, जीवन के तमाम उथल पुथल के बीच प्रेम एक रास्ता दिखाने का कार्य करता है, जिस तरह तूफान में भी मार्क भटकी हुई जहाजों को रास्ता दिखाने का कार्य करती है। ओ नो इट इज एन एवर फिक्स्ड मार्क दैट लुक्स ऑन टेम्पेस्ट एंड नेवर सेकेंड, और कहता है ये प्रेम जो है कभी झुकता नहीं है, तूफान के आगे नहीं झुकता, सामाजिक समस्याओं के सामने झुकता नहीं है, ठीक उसी तरह नहीं झुकता जैसे तूफान में ये फिक्स मार्क कभी झुकते नहीं है। फिर इन द लास्ट लाइन ऑफ द सेकंड स्टैंजा इट सेज दैट दैट लुक्स ऑन टेम्पेस्ट एंड नेवर सेकेंड इट इज स्टार टू एवरी वांडिंग बार्क, कहता ये तारों की तरह होते हैं, जैसे तारे देख करके जितनी नौकाएं होती हैं समुद्र में घूमती हैं कि तारे को देख करके अपनी दिशा जान जाया करती हैं, उसी तरह प्रेम को देख करके प्रेम की भावना में हो करके व्यक्ति अपने रास्ते पर, अपने रास्ते सच्चे रास्ते पर चल जाया करता है और बुराइयों को छोड़ देता है। तो इस सेकंड स्टैंजा द पोएट डिस्कस्ड कंपेयर्स द लव टू द एवर फिक्स्ड मार्क एंड द स्टार ऑफ द हीवन, स्वर्ग के तारे और टेम्पेस्ट से करता हुआ दिखता है और कहता है कि ये भटके हुए को रास्ता दिखाने का कार्य करती हैं। लव इज नॉट टाइम्स फूल, द पोएट सेज दैट ऑल द ह्यूमन बीइंग्स आर टाइम्स फूल, हम मनुष्य भी समय के मूर्ख हैं, समय का मूर्ख से तात्पर्य हम समय को समझ नहीं पाते, समय धीरे धीरे हमें मृत्यु के नजदीक ले जाता है और हम धीरे धीरे उस मृत्यु को प्राप्त हो जाते हैं और हमारा अस्तित्व इस संसार से समाप्त हो जाता है, लेकिन कवि कह रहा है कि प्रेम का अस्तित्व कभी समाप्त नहीं होता, ये समय का मूर्ख नहीं है, इट इज नॉट टाइम्स फूल, इट इज नॉट बी हिडन बाई, इट इज नॉट कैन बी स्नैच बाई लाइफ ऑफ द लव, एक प्रेम का जीवन कभी भी स्नैच नहीं किया जा सकता किसी के द्वारा, डेथ कैन नॉट हाइड द लाइफ ऑफ द लव, प्रेम के जीवन को कभी मृत्यु चुरा नहीं सकती है, उसका फूल नहीं है, रोजी सीक्स एंड लव लिव्स एंड चीक्स, यद्यपि ये जो रोजी लिप्स एंड चीक्स हैं विद इन द हिज बेंडिंग स्किल कंपास कम, कहता है टाइम्स इज द बेस्ट, टाइम इज द बेस्ट, यू कैन से बेस्ट डिस्ट्रक्टर ऑफ द वर्ल्ड, समय सबसे बड़ा विनाशक है
यह समय सब कुछ नष्ट कर देता है। इसके अंदर रोजी लिप्स भी आते हैं, चीक्स भी आते हैं, एनी ब्यूटी ऑफ ह्यूमन बींग्स। समय मनुष्य की सुंदरता को चुरा लेता है और इसके बेंडिंग सिकल के सामने सारी चीजें आती है। बेंडिंग सिकल यहाँ झुके हुए हाशिए का प्रयोग किया गया, जैसे हाशिए के अंदर आने वाली सारी चीजें कट जाया करती हैं, उसी तरह समय के हाशिए के अंदर आने वाली सारी चीजें इस संसार में नष्ट हो जाया करती हैं, लेकिन प्रेम उसके हाशिए के अंदर आने वाली में से नहीं है। कहता लव इज नॉट टाइम्स फूल तो द रेज लिप्स एंड चीक्स विद इन हिज बेंडिंग सिंकल कंपास कम लव अल्टर्स नॉट विद ब्रीफ आवर एंड वीक्स। द पोएट सेज दैट लव इज ए परमानेंट फीलिंग्स, लव इज इटर्नल फीलिंग्स, इट कैन नॉट बी चेंज विद द पैसेज ऑफ द टाइम। इसको समय के साथ कभी भी बदला नहीं जा सकता, ना ही ये बदलता है। लव नॉट अल्टर्स विद ब्रीफ आवर्स एंड वीक्स बट बीयर्स इज आउट टू द एज ऑफ द डूम। प्रेम कयामत के दिन तक चलने वाली एक ऐसी भावना बीयर्स लीड करती रहती है आउट इवन टू द एज ऑफ डूम। कयामत के दिनों तक हमेशा बनी रहने वाली चीजें हैं। इन दिस 12 लाइन ही डेवलप्स ए कंसेप्ट ऑफ द थॉट अबाउट द लव एंड लास्ट टू लाइन He assure his concepts that love is permanent thing and says that if this be error and upon me proved. He finally says that the last two lines and concludes the poem saying that if this be error, अगर मेरे जो कथन है, poet says that मैंने जो प्रेम के बारे में अपनी बातें रखी हैं, अगर ये गलत हैं, अपान मी प्रूव्ड, गलत मेरे ऊपर सिद्ध हो जाती हैं, तो ये ऐसा मानना नेवर आई राइट, मैंने कुछ भी लिखा नहीं था, नार नो मैन लव्ड एवर लव्ड, और किसी मनुष्य ने इस संसार में प्रेम किया था। कभी लास्ट लाइन में इस बात को बताता है, लास्ट लाइन में अपनी भावनाओं को रखते हुए प्रेम के बारे में कह रहा है। अगर प्रेम के बारे में जितनी भी बातें हमने ऊपर के 12 लाइनों में कही हैं, अगर ये मेरी बातें गलत सिद्ध हो जाती हैं, तो ये मान लेना विलियम शेक्सपियर ने कभी कुछ लिखा था, और ये भी मान लेना कि इस संसार में किसी ने प्रेम किया था। इट मीन्स चूंकि कवि ने कुछ लिखा है और संसार में बहुत सारे लोगों ने प्रेम किया है, इसका मतलब जो भी कॉन्सेप्ट कवि ने इसमें दिया वो पूरी तरह सत्य है अकॉर्डिंग टू द पोएट। There is also a kind of rhyme scheme is used here. We should know about it. Last word of the poem is DS. DS indicates to the A. What is rhyme scheme? In Hindi we know, in Hanuman Chalisa, Jai Hanuman Gyan Gur Sagar, Jai Kapish Nih Lok Ujagar. Last word is Sagar. एंड सेकेंड लाइन इन लास्ट वर्ड इज उजागर। हम देखते हैं कि लास्ट लाइन जो सागर लिखा हुआ है एंड दूसरा वर्ड लाइन का आखिरी वर्ड लिखा है उजागर, ये जो गर वर्ड है यही अंग्रेजी में राइम स्कीम कहलाता है, इंग्लिश में इसको राइम स्कीम कहते हैं। ये लास्ट वर्ड जब मिलता हुआ लिखा जाता है तो यही राइम स्कीम है। ऐसी राइम स्कीम के अनुसार पोएम्स के टू फेज बनाए गए हैं, इंग्लिश सानेट एंड पेट्रार्कन सानेट का। इसमें देखते हैं अगर डी एस इज इक्वल टू ए एंड वी इज इक्वल टू बी, तो अगेन डी एस ए एंड वी ई बी, द राइम स्कीम अगेन कम्स ए बी and last second stanza we see that en is equal to c and rk is equal to d, again en is equal to c or k is equal to d, again me is equal to e, aks is equal to f, om is equal to e and vd. In this way, there is a rhyme scheme is used. Last two line, EFF is used. EF हो गया, GGR used that to conclude the poem.
In this way, all the poem of William Shakespeare has a rhyming pattern. Rhyming pattern is A, B, A, B, C, D, C, D, E, F, E, F, and G, G. Through this poem, he has discussed the beauty of his friend and discussed the whole concept of true love through in this sonnet. Thank you.